मैं शू हूँ। तुम मुझे दिन भर घिसाते रहते हो, ना साफ करते हो ना रेस्ट देते हो। मैं भी थक जाता हूँ यार। मैं रेफ्रिजरेटर हूँ, तुम मुझे बार बार खोलते रहते हो, कुछ निकालते भी नहीं। मेरी ठंडी हवा बाहर चल जाती है, मुझे भी रेस्ट दो। मैं गैस हूँ, मुझे खुला छोड़ दोगे तो खतरा बढ़ जाता है। ध्यान से यूज करो, वरना मैं नुकसान कर सकता हूँ। मैं विंडो हूँ, तुम मुझे खोल के भूल जाते हो। हवा और धूल अंदर आती रहती है, मुझे बंद भी कर दिया करो। मैं टेबल हूँ, तुम मेरे ऊपर सब कुछ रख देते हो, बुक्स, फोन, बॉटल। मैं भी ओवरलोड हो जाता हूँ, थोड़ा मुझे भी साफ रखो।